Okay, let's continue with phylum Chordata. Okay, so in the beginning of this lesson, if you remember, we had seen the differences between Chordata and non-Chordata. Okay, so we had seen differences with respect to nerve cord, okay, notochord, pharyngeal gill slits, the heart. Okay, ye sare points humne dekhe the, right? So here we are talking about phylum Chordata, which are in general we call them as higher animals. ठीक है, तो अंडर Chordata वी विल बिगिन विद सब फाइलम Urochordata फर्स्ट. ठीक है, दिस इज द एक्चुअल क्लासिफिकेशन एज आई सेड, बट वी विल फॉलो व्हाट इज गिवन इन योर टेक्स्ट बुक. सो वी विल बिगिन विद सब फाइलम Urochordata. नाउ दीज एनिमल्स आर कॉमनली नोन एज ट्यूनिकेट्स. इनको कॉमनली बोलते हैं ट्यूनिकेट्स. ओके, Urochordata. रिमेंबर वी आर टॉकिंग अबाउट Chordates. And this is the first subphylum under Chordata. Matlab among the higher animals, these are the most primitive ones. Okay, as I always said, classification hamesha evolution point of view samajhna hai. Theek hai? So why Urochordata, which have evolved from the Hemichordata, why these are placed under Chordates? The reason is there is a notochord present. And Chordata ka criteria ye hai ki it has to have a notochord at least in some stage of the life. So here these animals, they have a notochord only in the tail of the larva, but when the larva becomes an adult, the notochord is lost. That means pure life mein notochord nahi hota, but when it is in a larval stage, it has got a notochord in its tail, not in the entire body also. And these are all marine animals, chote chote hote hain. And there is absence of notochord. So when you are writing about Urochordata, ye points aana chahiye. And why they are called tunicates? Because their body is covered by a protective sheath, jisko tunica bolte. Isliye inko tunicates karke bolte. So chota sa hi group hai, but these key points you have to remember. Okay, so ye dekho. This is the structure, and there is a pharynx with numerous slits, and you can see a covering which is called as the tunica. Okay, mostly like marine hote, chote creatures hote, and they have this siphons and the heart and everything which is present. Okay, developed hai, but no, Chordates mein sabse primitive hai. So this is an animal called salpa. Example hai. Okay, aisa ek bas khali drum jaisa lagega, but that's an animal. Okay, it is called salpa, which is an example of a Urochordata. Okay, then you have other example, jaise ye hai. एसिडिया, ये देखो इसके ऊपर प्रोटेक्टिव कवरिंग दिख रहा है, यहां पर भी प्रोटेक्टिव कवरिंग दिख रहा है. दिस एनिमल इज ऑलमोस्ट ट्रांसपेरेंट. ओके, तो सैल्पा, एसिडिया, देयर इज वन मोर एग्जांपल व्हिच यू कैन मेक अ नोट, डोलियोलम करके नाम है. आई विल राइट इट हियर. देयर इज वन एनिमल जिसका नाम है डोलियोलम. That is also an example of a Urochordate. Okay, so Doliolum, Acidia, Salpa, they are all Urochordates. Okay, understood about Urochordata? Main key point is they have a notochord in the tail of the larva, but once it becomes an adult, the notochord is lost. Okay, next one. Coming to the next subphylum, that is Cephalochordata. इनको कॉमनली बोलते हैं लैंसेलेट्स या लैंसेलेट वॉर्म्स. ओके, Cephalochordata और लैंसेलेट्स. अभी फ्रॉम हियर ऑनवर्ड्स वी कैन से दीज आर ट्रू Chordates. ओके, बिकॉज द नोटोकॉर्ड इज प्रेजेंट थ्रू आउट द लेंथ ऑफ द बॉडी. पहले वाले में सिर्फ टेल में था, अभी पूरे शरीर पे, एंड दैट टू थ्रू आउट द लाइफ, नॉट ओनली इन द लार्वा. कंप्लीट लाइफ में नोटोकॉर्ड इज प्रेजेंट, इसलिए इनको ट्रू Chordate करके बोल सकते हैं. मतलब फ्रॉम हियर द Chordates बिगिन, दैट इज Cephalochordata. सो व्हेन यू आर राइटिंग अबाउट Cephalochordata, दीज आर द टू पॉइंट्स यू शुड नो. ठीक है, बाकी ज्यादा कुछ फीचर्स नहीं है. देर एडवांस्ड वंस एंड दे लुक लाइक दिस. ओके, ऐसे एकदम इलांगेटेड फिश लाइक एनिमल्स बन रहे थे. दे आर गेटिंग द शेप ऑफ अ फिश नाउ, बिकॉज इसके बाद जो आएगा वो फिशेज है. साइक्लोस्टोमेटा है बीच में, उसके बाद फिशेज है. तो इवोल्यूशन में एक ट्रेंड नजर आएगा.
गेटिंग है, दे आर ऑल्सो मरीन, एक्वेटिक है, मरीन है पूरी तरह से, ठीक है, अभी तक पूरे लैंड पे पहुंचे नहीं हम लोग. तो दे हैव दिस बकल कैविटी जिसको माउथ कैविटी बोलते हैं, नर्व कॉर्ड है, फेरिंजियल गिल स्लिट्स है, हार्ट, गोनाड्स, एवरीथिंग, एंड माउथ के अपोजिट साइड में एनस है, एंड देर इज अ नोटोकॉर्ड एज यू कैन सी. अब यहाँ पे ये भी देखना है कि जो नोटोकॉर्ड है दैट इज ऑन द डॉर्सल साइड ऑफ द बॉडी, एंड द नर्व कॉर्ड इज इन द वेंट्रल साइड, दैट्स अ कॉर्डेट फीचर. तो इमेजिन, मतलब ये सब जो क्लासिफिकेशन हमने तैयार किया है, साइंटिस्ट लोगों ने ये सारी चीजों को देखा रहेगा, एंड देन दे हैव मस्ट प्लेस्ड प्रॉपरली कि ओके दिस बिलोंग्स टू अ ग्रुप कॉल्ड सेफेलोकॉर्डेटा विच कम्स बिटवीन यूरोकॉर्डेटा एंड साइक्लोस्टोमेटा, तो ये ज्यादा यहाँ पे फिट होते हैं. मे बी सम न्यू स्पीशीज माइट बी डिस्कवर्ड लेटर, तो उसके फीचर्स को इस तरह से स्टडी किया जाएगा, एंड देन अ प्रॉपर पोजिशन इन द क्लासिफिकेशन विल बी गिवन टू इट. ठीक है, ऐसे करके पूरा जिग्सॉ पजल तैयार होगा. ठीक है, इट्स नॉट अ रैंडम थिंग एंड इट्स नॉट एन ईजी टास्क ऑल्सो, वन हैज टू बी अ प्रोफेशनल फॉर दैट, राइट. दूसरा एग्जाम्पल है इसका एम्फियोक्सस, ये देखो, मतलब इसको अगर हम सपोज कहीं पानी में देख लेंगे तो विल जस्ट कॉल इट एज अ फिश, बिकॉज हमारे लिए कैसे है, एज ए लेमैन एनीथिंग इन द वॉटर इज अ फिश, बट इट इज नॉट सो. जो ट्रू फिशेस है वो इसके बाद आएगा, वी विल सी दैट, गेटिंग इट. ओके, तो ये एम्फियोक्सस एक एग्जाम्पल याद रखना है. दूसरा है ब्रैंकियोस्टोमा, दैट इज अनदर एग्जाम्पल ऑफ अ सेफेलोकॉर्डेटा. कितना छोटा और एकदम ऐसे टेपरिंग टाइप, इट लुक्स लाइक सिमिलर टू अ फिश बट इट इज नॉट अ फिश, इनको लैंसलेट्स करके बोलते हैं. अंडरस्टूड दिस? ओके, तो सब फाइलम यूरोकॉर्डेटा हो गया, सब फाइलम सेफेलोकॉर्डेटा हो गया. सर, यस, इसके क्लासेस जो है लाइक पाइसेस, एम्फीबिया वगैरह, वो बाद में करेंगे ना, अभी कंसंट्रेट नहीं हो रहा. अभी सिर्फ एक साइक्लोस्टोमेटा कर लेते हैं, देन वी कैन स्टॉप. ओके, इज दैट ओके एवरीवन? बिकॉज जो प्रॉपर वर्टिब्रेटा है, पाइसेस, एम्फीबिया, रेप्टाइल्स, एव्स एंड मैमल्स, ये सब मुझे एक साथ करना है. साइक्लोस्टोमेटा अगेन इट्स अ स्मॉल ग्रुप, वो फिनिश कर देते हैं, देन वी कैन स्टॉप फॉर द डे. ओके, आई कैन अंडरस्टैंड, बिकॉज इससे ज्यादा करेंगे तो फिर आज सपने में सबको एनिमल्स ही दिखेंगे फिर, है कि नहीं? यस, सो दैट्स व्हाई वी विल डू ओनली साइक्लोस्टोमेटा, ताकि ये जो सो कॉल्ड लोअर ग्रुप ऑफ एनिमल्स है ये खत्म हो जाए फिर. ठीक है, सब फाइलम वर्टिब्रेटम. अब नाम से ही पता चलते हैं दीज एनिमल्स, अभी तक हमने देखा नोटोकॉर्ड, अब वर्टिब्रेटा से दे हैव अ प्रॉपर वर्टिब्रल कॉलम. The notochord, instead of being a complete rod, now it is divided into small bones called the vertebral bones. Wo in animals mein rehte hain. So I hope everybody is understanding this and observing the evolutionary features also. Kaise advance ho raha hai. Correct? So that is vertebrata. Inko commonly dusra naam se bolte hain craniata. Craniata word aaya hai from the word cranium. And cranium ka matlab hai brain box. That means the head portion or the bones of the head which covers the brain. Usko cranium bolte hain. So these animals, they have a proper cranium now. Isliye is group ko craniata karke bolte hain. Theek hai? So here you have, according to your classification given in the book, you have class Cyclostomata, Pisces, Reptilia, Aves and Mammalia. Theek hai? So out of this, we'll do only Cyclostomata for now. अभी वर्टिब्रेटा का जनरल फीचर्स क्या है, दे हैव एंडोस्केलेटन आइदर इन द फॉर्म ऑफ कार्टिलेज एंड बोन्स, तो या तो दोनों रहेगा या दोनों में से कोई एक रहेगा. ओके, एक्सोस्केलेटन विल बी हैविंग स्केल्स, फेदर्स, हेयर एक्सेट्रा, सब में सब नहीं रहेगा बट एटलीस्ट वन ऑफ देम विल बी देयर. ओके, नोटोकॉर्ड इज फाउंड इन द एम्ब्रियोनल स्टेज बट जैसी वो एडल्ट बन जाता है तो इट इज रिप्लेस्ड बाय वर्टिब्रल कॉलम. And now you know the difference between notochord and vertebral column. Okay, cranium and brain box is present as I said. Okay, then central nervous system consists of the brain and spinal cord, very advanced. Ek proper brain hai and niche spinal cord hai. Okay, ventral muscular heart is there which have either two or three or four chambers. Ab kaun se group mein kitna hai, we will see them. ठीक है, एंड प्रॉपर किडनीज आर फॉर्म नाउ फॉर एक्सक्रीशन एंड ऑस्मोरेगुलेशन.
ओके अभी तक हमने नेफ्रीडिया प्रोटो नेफ्रीडिया ऐसे प्रिमेटिव स्ट्रक्चर्स देखे थे, अब वो इनके इवोल्यूशन ऐसा हो गया कि प्रॉपर किडनी बन गया एंड दे हैव पेयर्ड अपेंडेजेस, आइदर दे हैव फिन्स और दे हैव लिम्स। अपने जो हाथ पैर है उनको हम लिम्स बोलते हैं, फोर लिम हैंड लिम, लाइक दैट फिशेस हैव फिन्स। तो ये सब स्ट्रक्चर्स हैं उनके लोकोमोशन के लिए, पेयर्ड वंस, ठीक है। ये वर्टिब्रेटा के जनरल फीचर्स है। तो अंडर वर्टिब्रेटा यू हैव ऑल द हायर ग्रुप ऑफ एनिमल्स, गेटिंग इट? ओके, तो ये देखो एक साइक्लोस्टोमेटा क्विकली वी विल फिनिश। ओके, एनिमल्स विदाउट जॉस एक नाथा करके बोलते हैं, अंडर विच देर इज अ क्लास कॉल्ड साइक्लोस्टोमेटा, ठीक है। तो साइक्लोस्टोमेटा जो है दे आर एक्टोपैरासाइट्स, मतलब दे लिव एज अ पैरासाइट ऑन द आउटसाइड ऑफ अदर एनिमल्स बॉडी। अगर अंदर रहते हैं तो एंडोपैरासाइट बोलते हैं, बाहर रहते हैं तो एक्टोपैरासाइट बोलते हैं। एंड दीज एनिमल्स हैव अ सर्क्यूलर माउथ विच इज ऑफ अ सकिंग टाइप, इसलिए पैरासाइट है ना वो, तो दूसरे के शरीर पे चिपकेगा और वहां से सब सक करके उठाएगा। दे डू नॉट हैव एनी जॉस, ठीक है। इलॉन्गेटेड बॉडी होता है एंड 6 to 15 पेयर्स ऑफ गिल स्लिट्स आर देयर, ठीक है। स्केल्स एंड पेयर्ड फिन्स आर ऑल एब्सेंट इन देम एंड क्रेनियम वर्टिब्रल कॉलम बोन्स के नहीं होते, कार्टिलेज का बिना होते, ठीक है। दे हैव क्लोज्ड सर्क्यूलेटरी सिस्टम, मतलब द ब्लड इन साइड द बॉडी इज ओनली इन साइड ब्लड वेसल और द हार्ट। ओपन सर्क्युलेशन मतलब इट विल बी फिल्ड अप इन द बॉडी स्पेसिस ऑल्सो, तो क्लोज सर्क्युलेशन इज एन एडवांस्ड फीचर। इवन ह्यूमन बींग्स ऑल्सो हैव क्लोज सर्क्युलेशन, अपना जो ब्लड है वो या तो किसी ब्लड वेसल में है या तो हार्ट में, उसके बाहर ब्लड आता ही नहीं, दैट इज कॉल्ड एज क्लोज्ड सर्क्युलेशन। ओके, दीज आर ऑल मरीन एनिमल्स एंड दे समटाइम्स माइग्रेट टू फ्रेश वाटर्स फॉर ब्रीडिंग एंड ऑल। तो जब उनका ब्रीडिंग सीजन आएगा तो दे विल ट्रेवल टू द फ्रेश वाटर, ले द एग्स विल हैच एंड अलॉन्ग विद द यंग वंस दे विल कम बैक टू द मरीन वाटर्स। ये उनका बिहेवियर देखा गया। एंड आफ्टर द ब्रीडिंग एंड ऑल इज डन द एडल्ट्स डाई एंड द लार्वे रिटर्न टू द ओशन आफ्टर दे बिकम एडल्ट्स। ओके, तो इसमें ये देखो, दिस इज एन एनिमल कॉल्ड पेट्रोमाइजोन, कॉमनली इसको बोलते हैं लैम्प्रे। सी, कैन यू सी द सर्क्यूलर माउथ विदाउट एनी जॉ? ओके, तो इट्स एन एक्टोपैरासाइट, एकदम इलॉन्गेटेड सा बॉडी है। यू हैव टू रिमेंबर पेट्रोमाइजोन कॉमनली कॉल्ड लैम्प्रे एंड द अदर वन इज मिक्सिन, कॉमनली बोलते हैं हैग फिश। ओके, मिक्सिन कॉमनली कॉल्ड हैगफिश, ये दो एग्जांपल याद रखना, पेट्रोमाइजोन कॉल्ड लैम्प्रे, मिक्सिन कॉल्ड हैगफिश। अंडरस्टूड दिस? ठीक है, तो साइक्लोस्टोमेटा इज डन एंड फॉर नाउ वी कैन स्टॉप एंड नेक्स्ट टाइम वी कैन कंटिन्यू विद पाइसेस। ओके, फिश, एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स, बर्ड्स एंड मैमल्स, उसमें इतने सारे एग्जांपल्स हैं, मेनी इंटरेस्टिंग थिंग्स टू टेल, दैट वी कैन कंटिन्यू नेक्स्ट टाइम। नेक्स्ट टाइम इन द सेंस आज ट्यूजडे है तो थर्सडे इटसेल्फ आई एम टेकिंग द नेक्स्ट क्लास, ठीक है। सो थर्सडे बी रेडी टू मीट ऑल पॉसिबल एनिमल्स एंड हियर सम इंटरेस्टिंग फैक्ट्स अबाउट देम। कैसा लग रहा है ये लेसन अभी? इज इट गुड? यस, बट कैरेक्टरिस्टिक बहुत है, बहुत रहेगा ना। कम ऑन, यू आर 10th स्टैंडर्ड, बीइंग इन द 10th स्टैंडर्ड यू कैन नॉट थिंक और एक्सपेक्ट सम थर्ड स्टैंडर्ड थिंग, राइट? याद रखना है, बट दे आर इंटरेस्टिंग, इसलिए एवोल्यूशन के हिसाब से पढ़ो ना तो एक ट्रेंड पता चलते, सो दैट विल मेक यू रिमेंबर इजीली। एंड फर्स्ट टाइम नया नया सुनेंगे तो ऑब्वियसली इट विल बी लाइक दैट, बट बार बार रिवाइज करोगे तो याद रह जाएगा, ठीक है। सो अनदर थिंग, दिस संडे व्हाट विल बी द नेक्स्ट टेस्ट? सर हम लोग का मंडे से फर्स्ट सेम स्टार्ट हो रहा है। वेरी गुड, ऑल द बेस्ट, बट संडे मेरा टेस्ट रहेगा। At least this Sunday let us finish right. Because a live process to complete ho jayega lesson test. Because uska okay. Last part hi bacha hua hai na, and not a very big part I suppose from the textbook point of view. Hai na, to wo ek test abhi attempt kar lo Sunday ko. Uske baad fir semester exam. Sab textbook se doge na, matlab jitne hain. Yes, yes. Main padhate waqt bahut sare extra cheeze bata deta hu, but exam ya test jo bhi lunga to it will be only from the textbook. ठीक है, बिकॉज बोर्ड एग्जाम्स का तैयारी कर रहे हैं तो राइटिंग प्रैक्टिस सब उनका वही रहे तो अच्छे, ठीक है। बट एप्लीकेशन टाइप क्वेश्चंस कैन बी देयर फॉर योर अंडरस्टैंडिंग,
उसमें भी कीवर्ड्स में लिखने वाला सब आना चाहिए, जैसे एनवायरमेंट वाला में क्वेश्चन मैंने पूछा. ओके सो देयर वाज सम थिंग्स व्हिच आई वांटेड टू डिस्कस. एनवायरमेंटल मैनेजमेंट में देयर वाज सम जनरल क्वेश्चन कि हाउ यू एज एन इंडिविजुअल विल कंट्रीब्यूट टुवर्ड्स द एनवायरमेंट, ऐसा क्वेश्चन था ना. तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का मैंने आंसर देखा कि सबसे पहले जब क्वेश्चन पूछा गया, दिस इज फ्रॉम योर बोर्ड एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू आल्सो आई एम टेलिंग. ओके when a question is asked asking about your opinion ki what you are going to do, so answer mein kabhi we mat likhna, we will do this we will do that mat likho. Khud ka opinion pucha hai to we mat bolo, group bana ke mat bolo. Getting it? It should be your opinion and you have written, jaise a question is asking clearly how you will contribute to the environment, so for your contribution you cannot tell ki I will not give permission, we will not give permission for creating highways and all, that is not at your level, right? Can you give, do you have the right? When the question is asking you means they are asking students of 10th standard. So 10th standard ke students ko jab pooch rahe environment ke liye kya contribution denge, to speak at your level. Many of you have written correct points also. I will not waste water, I will plant more trees, they make sense. I will spread awareness, that is also correct. I will avoid using plastics. Okay, yeah, I can prepare compost by degrading the materials and do a little bit of waste management, wo bol sakte hain. So apne level pe answer do, don't talk about big things. Getting it? I don't know whose paper was it, but kisne aise likha tha ki I will not destroy forest and all. Akele jaakar koi forest nahi cut karta. At your level, you cannot answer that. ये बोल सकते हैं कि I will not cut down a tree, but you cannot say that you won't cut down a forest. That is too much to say. तो इसलिए वो answers technically दिमाग में जो आते हैं वो सही रहते हैं, but उसको कैसे लिखना है exam में, that is a big talent. That is what you should learn, and that is where you have lost the marks in that question. ठीक है? तो इसलिए वो सबसे पहले अपना writing skills बहुत improve करो. Still there is time. वो स्किल्स बहुत जरूरी है. मेनी अ टाइम्स आई कैन सी व्हाट यू वांट टू से इज करेक्ट, बट बाय द टाइम यू कन्वे इट टू अस इन द पेपर इट बिकम्स डिफरेंट. एंड अपने केस में क्या हो जाता है कि व्हेन आई करेक्ट योर पेपर्स आई नो ईच वन ऑफ यू पर्सनली, तो कहीं ना कहीं वो दिमाग में आएगा व्हेन आई रीड द पेपर कि अच्छा हाँ ये दीक्षा का पेपर है, हाँ ये प्रणव का पेपर है, आई नो दैट पर्सन. तो वो मार्क्स देते वक्त डिफरेंस आते हैं, बट बोर्ड एग्जाम यू नो वेरी वेल. The one who is correcting your paper doesn't know you. उसको ये भी नहीं पता है कि boy student है, girl student है, कहाँ से, कुछ नहीं पता रहेगा. It will be whatever he or she is going to give you will be solely based on what you write. Okay, so maximum तुम लोगों का preparation में मुझे कोई doubt नहीं है. You are studying well, you are preparing well. But now it is the time to learn how to write well. उसको ignore मत करो. कौन से क्वेश्चन का कौन सा आंसर कितना देना है, कैसे देना है, वो सीखो. ठीक है? एंड आई थिंक प्राची एंड मृणाल तुम लोग के ब्रीफ आंसर्स मुझे पॉइंट वाइज नहीं दिखे लास्ट टाइम. आफ्टर आई गेव दोस इंस्ट्रक्शंस मेनी ऑफ यू हैव स्टार्टेड डूइंग दैट, मार्जिन वगैरह बराबर बनाने लगे एंड आंसर के पॉइंट्स को बुलेट्स बनाकर अच्छे से प्रेजेंट करने लगे. इन द प्रीवियस टेस्ट व्हिच आई करेक्टेड एंड गेव बैक, दीक्षा गॉट द हाईएस्ट इन नीटनेस एंड प्रेजेंटेशन. आई अप्रिशिएट दैट. आनंदिता का भी काफी इंप्रूवमेंट था प्रेजेंटेशन में अकॉर्डिंग टू द प्रीवियस वंस. ओके स्नेहा का प्रेजेंटेशन वैसे हमेशा अच्छा ही रहते हैं एंड प्रणव थोड़ा सा और इम्प्रूव कर. ओके मृणाल का भी नीटनेस प्रेजेंटेशन इज वेरी गुड बट यू हैव टू इम्प्रूव मोर. कि ओवरऑल एक वन लुक में बहुत ऐसा शैबी नहीं दिखना चाहिए बस. एंड व्हेनेवर देयर आर क्वेश्चंस व्हिच आर द वन मार्क. या एक पूछना था कि मैं जब लिखती हूँ तभी जो वर्ड्स रहते हैं वो पता रहते हैं, लेकिन जैसे एफर्ट्स लिखा है एक टी निकाल दिया, ऐसा हो जाता है कभी कभी, तो उसके लिए क्या कर सकते हैं? आई कैन सी दैट इन योर पेपर. मतलब स्पेलिंग में पता नहीं ऐसे लिखते मतलब ना, बाद में मुझे लगता है बाप रे ये क्या लिख के रहे. नॉर्मली क्या हो जाता है व्हेन आई वाज अ स्टूडेंट एंड आई यूज्ड टू स्टडी और राइट और समथिंग ना, तो मुझे भूख लगता रहता तो मैं मूंगफली खाता था, काजू खाता था. But you as a student, you eat letters and words. ये होता है. It is not that you are doing it purposely, but now when you know it, so work on it. क्या कर सकते हैं? सबका अपना अपना limitation रहता है. Be conscious when you are writing.
लिखते वक्त ऐसे हड़बड़ी में मत रहना कि अरे नहीं बस लिख देना है, डोंट बी सो एग्रेसिव, वॉट एवर यू आर डूइंग डू इट करेक्टली. एंड आनंदिता इन योर केस दिस टाइम योर प्रेजेंटेशन वॉज मच बेटर, कटिंग्स वटिंग्स काफी कम थे, तो और उसको इम्प्रूव करना. नेक्स्ट नेक्स्ट पेपर में मैंने लाइक अभी का जो था उसमें अंडरलाइन भी किया. यस यस दैट आल्सो लास्ट टाइम नहीं सम ऑफ द पेपर. मतलब ओवरऑल तुम सबके इसमें नीटनेस प्रेजेंटेशन में काफी इम्प्रूवमेंट आया है एंड दैट आई अप्रिशिएट फॉर ऑल ऑफ यू. बट और करते जाओ मतलब, एंड आंसर्स को पॉइंट वाइज लिखो, आंसर्स के बीच में स्पेस छोड़ो. एंड फॉर एग्जाम्पल जैसे वो एनवायरमेंट वाले इसमें मैंने पूछा था, आई गिवन सम नेम ऑफ इंस्टीट्यूशन एंड यू हैड टू राइट द लोकेशन. तो ऐसा जब क्वेश्चन आते हैं ना वह एक या दो लाइन में लिख के हो जाते हैं, तो बिटवीन टू ऑफ देम लीव अ सिंगल लाइन. तो कभी कभी तुम लोग ने पांच लाइन में पांच लिख दिया, प्रॉब्लम क्या हो जाते हैं. अभी यहाँ पे मैं ऑनलाइन भी करेक्शन कर रहा हूँ एंड ऑफलाइन भी जब नॉर्मली टीचर्स विल डू द करेक्शन, तो वहां टिक मार्क डालने के लिए भी जगह नहीं रहते. गेटिंग इट? सो थिंक फ्रॉम दैट पॉइंट ऑफ व्यू, गिव स्पेस. वरना ऐसा हो जाता है कि आंसर करेक्ट तो दिख रहा है बट मैं डालू किधर टिक मार्क. एंड ऑनलाइन में इट इज वेरी डिफिकल्ट बिकॉज आई हैव टू कैच द माउस एंड डू इट मैनुअली. ओके सो जस्ट कंसिडर दैट एंड लीव स्पेस. जितना स्पेशियस दिखेगा ना उतना अच्छा रहेगा. यस नेहा, यू वांट टू आस्क समथिंग? सर आपने रीजनरेशन पे एक क्वेश्चन पूछा था ना, मतलब वन टू टर्म्स में उसको एक्सप्लेन करना था, तो उसका एग्जांपल्स में प्लेनेरिया और लिजार्ड दोनों दिया है, तो बट आपने बोला था प्लेनेरिया इसका होगा. एक्चुअली दैट इज समथिंग रॉन्ग गिवन इन योर टेक्स्ट बुक. प्लेनेरिया में जो होता है इट इज एक्चुअली फ्रेगमेंटेशन. Because regeneration को actually दो point of view देखते हैं. अभी जैसे starfish या lizard. हाँ, one. Fragmentation और regeneration एक साथ ये है. Actually वही मतलब एक controversial है. And regeneration अगर देखा जाए technically. Fragmentation होगा तभी तो regeneration होगा. See that's what I'm telling. See regeneration के इसलिए दो तरह के meaning हो जाते हैं. Regeneration का मतलब क्या है? You generate again. That is actual meaning of the word. Re मतलब again, generate मतलब you produce again. तो lizard का tail है. अगर वो किसी reason से कट गया, तो lizard में से नया tail generate होता है. Tail में से नया lizard नहीं आता है ना? Okay. Starfish का arm अगर कट गया, तो बाकी starfish में से नया arm निकल गया. तो it is like regeneration का actual meaning है कि any lost part of a body can be recovered back. ओके तो यहाँ पर उसको एज अ टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन जब बोला है तो इट साउंड्स रॉन्ग बिकॉज़ अभी कोई बॉडी पार्ट कि पार्ट ग्रो हो जाता है. यस तो इसलिए इफ यू टॉक अबाउट लिजर्ड देन रीजनरेशन इज करेक्ट. स्टारफिश दो तो करेक्ट है बट प्लेनेरिया वगैरह में जो होता है दैट इज फ्रैगमेंटेशन. एंड फ्रैगमेंटेशन इज अ टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन. मैंने सेकंड पॉइंट में प्लेनेरिया भी मेंशन किया है. अभी सी अगर टेक्स्ट बुक में दिया है तो आई हैव टू कंसीडर दैट. And again, that's not the same point I will tell you. Okay, board exam mein you have to follow the textbook, but wo cheez galat hai. At least technically, you all remember but this. The real fact. जो कर रहा है उसने अगर अपना scientific way में देखा और planaria को wrong दिया तो नहीं. See, board exam mein point of view मैं बता रहा हूँ कि if you do, if you write whatever is given in your textbook, then you cannot be given wrong. Even if what is given in the textbook is wrong. हमें ना टीचर ने किस्सा बताया था कि बहुत लाइक टू थ्री इयर्स बैक साइंस में क्वेश्चन था फिल इन द ब्लैंक या फिर ऐसा ही कुछ जिसमें टेक्स्ट का रॉन्ग था और पेपर में भी वही क्वेश्चन आया था और उसमें जिसने भी बराबर आंसर लिखे ना उन सबको गलत दिया था और जिनके गलत थे उनको बराबर दिया था. ये हो जाता है कि टेक्स्ट बुक का जो भी रहता है ना बोर्ड एग्जाम का जो पेपर चेक करते हैं That examiner always sits with a key. वो हर आंसर पेपर के टेक्स्टबुक खोल के नहीं देखेगा. आंसर गलत था लेकिन बहुत जनों ने सही लिखा था तो गलत आंसर को सही दिया. वही तो इसीलिए टू बी ऑन द सेफर साइड ऐसे सिचुएशन में क्या करना चाहिए जस्ट राइट व्हाट इज गिवन इन योर टेक्स्टबुक. उसमें फायदा क्या होगा कि सपोज इन द अभी जैसे बोर्ड का पेपर तो आएगा नहीं तो यू वोंट कम टू नो उस क्वेश्चन में राइट दिया कि रॉन्ग दिया करके ठीक है बट सपोज इज समबडी puts the paper for re-correction or something. तो उसमें अगर suppose copy मिला है पता चला कि मैंने textbook follow किया but wrong दिया है तो the person has the right to challenge.
एंड द एविडेंस इज द टेक्सटबुक. टेक्सटबुक में दिया है मैंने वही लिखा तो यू कैन नॉट गिव मी रॉन्ग इवन इफ द कंटेंट इज रॉन्ग. ओके, तो इसलिए मैं बता रहा हूँ कि सेफर साइड में रहने के लिए फॉलो द टेक्सटबुक. देयर आर कंट्रोवर्सीज एंड नॉट ओनली इन 10th स्टैंडर्ड, 9th के टेक्सटबुक में भी मिस्टेक्स है, 11th 12th में भी मिस्टेक्स है. तो वो पैनल में कौन वहां बैठा है दैट वी डोंट नो ना, मिस्टेक्स हुआ रहेगा. एंड जैसे अभी तुम लोग का फर्स्ट लेसन जो मैंने लिया था हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन, तो यू हैव सीन हेरिडिटी राइट, दो पेज में हेरिडिटी खत्म कर दिया, बट सिखाने में कितना टाइम लगा. सो नाउ यू ऑल हैव गॉट दिस एक्सप्लेनेशन, बट अदर्स उनको कितना समझा मिला यू डोंट नो. यू आस्क योर ओन क्लासमेट्स इन स्कूल. हम लोग की क्लास टीचर ने मतलब जो साइंस सिखाती है स्कूल में, उन्होंने दो लेक्चर में खत्म कर दिया, दोनों भी वीडियो 15 मिनट्स का था. 30 मिनट हमारे स्कूल में तो अभी तक डेढ़ ही लेसन खत्म हुआ है, वन और हाफ, बाकी कुछ सिखा के नहीं है. बट वो सिखा रहे क्या प्रॉपर, तुम लोग में से किसके स्कूल में प्रॉपर टीचिंग? हाँ, सिखा रही है, हो रहा है प्रॉपर. हम लोग के स्कूल में कितना समय ले रही है, लाइक अभी तक प्लस वन एंड हाफ ही लेसन खत्म हुआ है पूरे बुक में से. यू कैन रिमाइंड द टीचर वन, क्या तुम लोग बोर्ड एग्जाम नेक्स्ट ईयर ही देने वाले हो करके. सर हमारे स्कूल में अभी फर्स्ट सेम ले रहे, बोले रिटर्न टेस्ट लेंगे अभी 80 मार्क्स का. वेरी गुड. हाँ, लैंग्वेज 80 और ये सब 40. वेरी गुड. सी अभी हर स्कूल में अलग अलग रहेगा, बट सबका अल्टीमेट टारगेट है बोर्ड एग्जाम है. ठीक है, तो इवन इफ योर स्कूल इज टेकिंग एनी टाइप ऑफ अ टेस्ट, सब टेस्ट को सीरियसली अटेम्प्ट करो. कंसिडर एवरी टेस्ट एज योर बोर्ड एग्जाम एंड उतना ही सीरियसली लिखो. ठीक है, एंड अभी जैसे मैं भी जो भी टेस्ट ले रहा हूँ, यू ऑल आर राइटिंग दैट, मैं ऑनलाइन करेक्शन करके भेज रहा हूँ, बट द पेपर्स आर विथ यू. तो उसको फाइल बना के रखो, अच्छे से मेंटेन करो, प्रिजर्व करो. और यू कैन डू वन थिंग, एंड मैं सामने से बोल रहा हूँ, मैंने बुक में ही लिखा है. हाँ चलेगा, मैंने वो फोटोज देख के समझा मुझे किसने बुक लिखा वगैरह सब. तो यू कैन डू वन थिंग कि रेड पेन लेकर जो करेक्शंस मैंने किए वही तुम लोग उस पेपर पे करके रख सकते हैं फॉर योर रेफरेंस. ओके, बिकॉज मैंने कहीं साइन वाइन तो किया नहीं, इट इज जस्ट फॉर अवर अंडरस्टैंडिंग यू राइट एंड मैं चेक कर रहा हूँ राइट. तो वो सब मार्क करके रखो रेड पेन से, नो प्रॉब्लम एट ऑल. प्रिजर्व करो सो दैट एट द एंड व्हेन यू आर रिवाइजिंग ना, यू विल, इट विल बी हैंडी फॉर यू फॉर एवरी पेपर आफ्टर आई करेक्ट एंड गिव यू बैक. जो भी छोटे मोटे चीजें बता रहा हूँ सब उसमें मार्क करके रखो, अदरवाइज एक बार भूल गए तो फिर वो साइड में रह जाएगा. ठीक है, सो प्रैक्टिस दैट. एंड आई एम प्लानिंग टू प्रिपेयर वन मोर ऑनलाइन टेस्ट जो पहले भेजा था वैसा. आई होप दैट इज ऑल्सो हेल्पफुल. ऑनलाइन में भी जो भेज रहा हूँ दैट इज ऑल्सो हेल्पफुल बिकॉज ऑल टाइप्स ऑफ प्रैक्टिस यू डू इट्स बेटर, राइटिंग, ड्रॉइंग, एवरीथिंग. ठीक है, तो सीरियसली अगर करो सब कुछ तो इट विल बी अ गुड एडवांटेज फॉर यू. दैट इज वॉट माई एम इज, कि जो लेसन जो टॉपिक मैं ले रहा हूँ एटलीस्ट उसमें मुझे कन्विंस हो जाए कि स्टूडेंट्स आर हैप्पी एंड सेटिस्फाइड. तो मेरे साइड से और भी अगर कुछ तुम लोगों को लग रहा है कि आई शुड डू और विच विल बी हेल्पफुल फॉर यू, यू आर मोस्ट वेलकम टू टेल मी एनीथिंग. इफ इट इज देयर यू कैन ऑलवेज टेल मी. ठीक है, एंड मुझे और एक चीज याद आया, स्पेलिंग टेस्ट मुझे लेना था एक बार, तो लेट्स कीप इट एज अ सरप्राइज एंड मजा आएगा स्पेलिंग टेस्ट लेने में. ठीक है, सो बी रेडी फॉर दैट ऑल्सो. साइंटिफिक स्पेलिंग टेस्ट होना चाहिए, है कि नहीं? बिकॉज वेन एवर यू आर लर्निंग ट्राई टू बी एज परफेक्ट एज पॉसिबल. साइंटिफिक नेम्स, साइंटिफिक मतलब आई विल ओनली कंसिडर द टेक्स्ट बुक, डोंट वरी. ठीक है, सो ऐसे प्लैटीमेंथिसिस ये सब आएंगे? प्लैटीमेंथिस नहीं रे स्नेहा, हां प्लैटी हेलमिंथस. व्हाई डू यू रिमूव दैट हेल फ्रॉम देयर? इट इज प्लैटी हेलमिंथस. हेलमिंथ मतलब वर्म, ऐसे याद रख. इसलिए वी हैड एस्केलमिंथस, प्लैटी हेलमिंथस, दोनों में हेलमिंथ आते. ओके, इट विल हैपन, हो जाएगा, प्रैक्टिस करते रहे. रोज अपना पूजा पाठ करते तो उसमें थोड़ा ये भी वर्ड्स घुसा दो बीच बीच में. ओके, ओम एनिलिडाय नमः ऐसे करके बोलना. ठीक है, ओके, सो वी विल स्टॉप हियर फॉर द डे. थर्सडे इवनिंग को मिलते हैं एंड विल कंटिन्यू विद एनिमल क्लासिफिकेशन. तो अभी एनिमल क्लासिफिकेशन के बाद वी हैव दिस सेल, क्या वो सेल बायोलॉजी एंड बायोटेक्नोलॉजी राइट, एंड यू हैव इंट्रोडक्शन टू माइक्रोबायोलॉजी. वेरी गुड. 9th स्टैंडर्ड में माइक्रोस के बारे में पढ़ चुके हैं और 10th में इंट्रोडक्शन टू माइक्रोबायोलॉजी है. वंडरफुल, तो वो दो लेसन हम करेंगे. ओके, एंड देन उसके बाद फिर जो इजी वाले टॉपिक्स है सोशल हेल्थ एंड डिजास्टर मैनेजमेंट, दैट वी विल कीप इट फॉर द एंड.
तो मेजर लेसन हो जाएगा तो यू विल गेट दैट टाइम फॉर प्रिपरेशन दैट, ठीक है. तो एनी टाइम एनी अदर टाइम ऑल्सो कोई भी अगर डाउट है एनी टॉपिक ऑफ साइंस यू आर मोस्ट वेलकम टू स्पीक टू मी. मैसेज करो, कॉल करो, जो जैसे पॉसिबल है करो, डोंट वरी एट ऑल, ठीक है. बट सी टू इट दैट यू आर प्रिपेयरिंग वेल एंड यू आर कीपिंग योर कंसेप्ट क्लियर, ठीक है. चलो, बाय एवरीवन, गुड नाइट.